नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर एक कफ सिरप है जिसका नाम है कोल्ड रिफ। कोल्ड रिफ कफ सिरप को इस समय भारत के कई राज्यों में इस पर बैन लगा दिया गया है। और इस पर बैन लगाने का क्या कारण है? इस पर बैन लगाने का मुख्य कारण है यह कफ सिरप बच्चों के लिए दी जाती है। जैसे ही बच्चे इस कफ सिरप का सेवन करते हैं, सेवन करने के बाद बच्चों की तबीयत खराब हो जाती है और किडनी फेल जैसी समस्या सामने आ जाती है। इस कफ सिरप का सेवन करने से बच्चों की किडनी फेल हो जाती है और वे मौत का शिकार हो जाते हैं। अब तक इस कफ सिरप के इस्तेमाल करने से 29 बच्चों की मौत के आंकड़े सामने आए हैं। 29 बच्चों की मौत के आंकड़े सामने आए हैं। इसलिए इस कफ सिरप का इस्तेमाल कोई भी नहीं करे। यदि आपके पास में कहीं इस तरह की दवाई मिलती है और किसी बच्चे को खांसी होती है तो याद रखना कोल्ड रिफ नाम की जो दवाई है इसका इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि इस पर बैन लग चुका है। तो अपने बच्चों को यह दवाई नहीं दें। चलिए हम काम की बात करते हैं। यानी जो कोल्ड रिफ है इसके अंदर क्या क्या है? पैरासीटामोल है, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है और क्लोरफेनेरामाइन मैलेट है। ये कंटेंट इसके अंदर पाए गए हैं। और इस दवाई को बनाने वाली कंपनी का नाम है सिरसन कंपनी इस मेडिसिन को बनाती है। इस कफ सिरप का दुष्प्रभाव सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में देखने को मिला। तो मध्य प्रदेश में इसके सेवन करते किडनी फेल हो जाती है। किडनी फेल होने से बच्चों की मृत्यु हो जाती है। और यहाँ पर देखिए कितने मासूम बच्चे हैं जिनकी जान जा चुकी है। यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं इस कफ सिरप की वजह से। अब इसमें ऐसा कौन सा पदार्थ मिला है, जहरीला पदार्थ, जिसकी वजह से इन बच्चों की जान गई है? तो उसका नाम हम बताते हैं। इस कफ सिरप के अंदर 48.6% डाईएथिल ग्लाइकोल मिला है। यह जहरीला रसायन है। तो ये याद रखना कि इस कफ सिरप के अंदर कौन सा रसायन मिला है जिससे बच्चों की मौत हो गई थी। तो उसका नाम है डाईएथिलीन ग्लाइकोल। किस कंपनी ने बनाया था? सिरसन फार्मास्यूटिकल मेकर कंपनी है, मध्य प्रदेश। और ये कंपनी कहाँ पर है? चेन्नई में ये कंपनी है, सिरसन फार्मास्यूटिकल मेकर कंपनी। यहीं से ही मेडिसिन सप्लाई होती थी। अब इस पर बैन लगा दिया गया। एक बार फिर से देखिए तो इस दवा का उपयोग आपको नहीं करना है। ये जहरीली दवा आ रही है इस समय, इसलिए इस पर राजस्थान सरकार, पंजाब सरकार, मध्य प्रदेश सरकार और कई सरकारों ने इस पर बैन लगा दिए हैं। और अब जितनी भी दवाएं हैं जिन पर साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं उन पर भी बैन लगा रही सरकारें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि किसी मासूम की जान बच सके। धन्यवाद।